ज्ञानुतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमः वदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीवी गोपाल भट्ट दास रघुनाथ एछय गोसाई करी चरण वंदन जा होइते विघ्ननाश अभीष्ट पुराण महाभाव स्वरूपतम कृष्ण प्रिया वरियसी प्रेम भक्ति प्रदेवी राधिकेतां नमाम्यहम्। राधे वृंदावनाधीशी करुणामृतवाहिनी कृपया निज पदाब्ज दास्यं मह्यं प्रदीयतम्। वंदे नंद ब्रजस्त्रीनां पादरेणुमभीक्ष्णश जासां हरि कथोद्गीतं पुनाति भुवनत्रयम्। जय श्रीकृष्ण चैतन्य दयाल प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्तवृंद। बोल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। बोलो गुरुजी महाराज की जय। गुरु परंपरा की जय। अनंत अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। सपार्षद गौर हरि की जय। गौर नित्यानंद प्रभु की जय। जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा सुदर्शन जीव की जय। जय शयन एकादशी तिथि की जय। जय शयन एकादशी पालनकारी भक्त वृंद की जय। सर्व अभिष्ट प्रदाता गिरिराज गोवर्धन जीव की जय। गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जीव की जय। ब्रजमंडल धाम की जय। ब्रजवासी भक्त वृंद की जय। ब्रजेश्वरी मदेश्वरी प्रणेश्वरी श्रीमती राधा रानी की जय। ब्रजदेवी गण की जय। समवेद गौर भक्त वृंद की जय। वृंदावन धाम की जय। गौर प्रेमानंदे हरि हरि। नाउ इज टुडे इज वेरी स्पेशल डे। ऑल आर वेरी लकी विथिन वैष्णवाज एंड गुरुवर्ग वृंदावन धाम। नाउ गुरुवर्ग कॉजेज मर्सी रिमेंबरिंग शयन एकादशी वेरी स्पेशल एकादशी। गॉड हिमसेल्फ इज सेइंग आई लाइक टू नाउ रेस्ट। रेस्ट इज बेस्ट एवरीबडी नो। नो रेस्ट देन पीपल इज टायर्ड ऑल वीक एंड देन रनिंग हाइडिंग। गॉड से ओके आई एम रेस्टिंग देन माई फॉलोअर्स ऑल आर ऑल्सो रेस्टिंग। रेनी सीजन कमिंग देन रेस्ट इज बेस्ट। इंग्लिश टेलिंग ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी बट रेस्ट इज मोर गुड पॉलिसी। वाई
rest then you are happy. Now, honestly telling, I am sleeping. No cheating. People need cheating. What telling? I am very busy. I have now many work. I can talk with you. I can meet with you. I am now running. Why running? Quickly going, locking door and sleeping, snoring. Otherwise, no sleep coming, then take drugs. Anyhow, they like sleep is best. But God telling honestly, I like to sleep. Not one day, two day. 4 months. Not 1-2 months, 4 months. Kumbhakarna, 6 months sleeping. One day waking. After eating, eating. After 6 months sleeping. Everybody happy with him. But one day his food stop. Not possible. The world, everything is eating, digesting. No less anything. Ravan is thinking, what can I do? My Lanka has anything, my brother is all eating. All world to his collecting elephant, big horse, camel, zebra, lion, tiger, dog, monkey. Monkey is like a sprout. But he's eating everything. Monkeys are going inside, coming outside, nose to air to. Not possible, he's chewing and digesting. So this is one type of sleep. This is called tamoguna sleep, tamasi. And many Rajasi people, they are arranging sleep for medicine. What? Some messenger, messaging, some polishing, and taking a nice pillow, nice pillow, nice quilt, mat, and nice AC, DC, BC room. Many sevak, running fan, dancing, singing. Oh, very nice. Nice drama, dance, and song, singing, all looking and stroking, running fan, and then sleep coming. Nidra Devi coming. All sattik, how they are sleeping? They are doing dan, charity, good work, good job, then very happy, all glorified. Wow, satisfied now. My glory is now everywhere. I am very famous. Remembering sleep coming very fast. God himself telling, I am now sleeping. Also 4 months, not one day, 2 days. Now, Mahalakshmi thinking, he coming Vaikuntha, Kshirsagar. I am arranging nice bed, lotus flower petals, all rose petals, nice flowers, which I am making bed. Like decorating nice room, and nice there, no sound, nobody disturbing, no demigod praying, no demons are disturbing, attacking. God sleeping, then problem. Then all demons are, no God now sleeping. Now attacking demigod, fighting. All Rishi Mahesh is disturbing. Everywhere making crazy, mad dance. Why? They know God now sleeping. Like Prime Minister sleeping, then what doing? All country? And God is now sleeping, then what happened then? Big crowd coming. Now Lord is saying, no, I am not going Kshirsagar. Mahalakshmi, your bed not good for me. I am not sleeping there. Then all are thinking, where sleeping? Where is bed? Where is peaceful place? Thinking. All are thinking, okay, my planet coming. Burbhuva sa tapa maha jana satya loka. Bali Maharaj saying, no, my sutal loka come. Tal, atal, sutal, vital, patal, rasatal, talatal. They are also arranging God coming, Lord coming, Srihari coming, resting.
Varun Dev thinking, my palace coming, I am arranging. Everybody over world, not only until Vaikuntha, Golok, all are is arranging God for room. No crowd, no loud, no sound, peaceful, fresh air, good smell, garden, everything with this. All gatekeeper, also many Devadas thinking, I am nice dancing, nice singing. Then calling Nidra Devi, she is coming. God accepting Nidra Devi, 4 months for, very nice. Also many other enemies are against people, thinking very good. Now God going sleeping for, now freedom. As a choice, anything doing. Eating, sleeping, killing, nobody followers, smashing. They are very, very happy. Thinking good, God going for sleeping. Now is God was saying, Vaishnava Hridaya Sada Govinda Vishram, Govinda Kahena Mama Vaishnava Param. God is saying, Lord Sri Hari, only Vaishnava's heart is my resting place. Why? There are no jealousy, no fire, no enemy, no crowd loud. They are only making their heart is my resting place. Bhaktivinoda Thakur saying, Vaishnava Hridaya Sada Govinda Vishram, Govinda Kahena Mama Vaishnava Param. Sadhavo Hridaya Mayam, Sadhunam Nirantaham, Madinante Najananti Nam Tibba Managopi. Sadhuji is my heart, I am Sadhu's heart. Sadhuji are without me, they don't know anything. Also, I don't know any other, I know only Sadhus. He is saying, God, Ambhakta Paradhina, Ija Satantra Ibadija. Bhaktas are controlling me. Their heart is my resting place. They are making playing center, not for other, only for me. Then I am going there. I am resting there. Chaturmasya time, sadhus are, like Bhagavatam starting, then first canto, what saying? Chaturmasya, now all sadhus are combined, one places is come. Starting kirtan, starting yajna, starting harikatha, all glorifying. Now everything is starting very nicely. This sadhuja starting, God say, yes, I am going there. I am there going, I am resting their heart. That place is very sweet, very quiet, polite. All time they are offering me what? Only bhaktas glories. I am hearing, continue. This is my special foodstuff. What they glorifying? Tabakathamritam tapta jivanam, kabibhediritam kalmasapaham, savanamungalam srimadatatam, bhuvigrinanti te Burida Jana. Mahaprabhu himself telling. Burida, Burida. So this, where I am going, no ankata, no other speaking, no other thing telling, no disturbing. They are only speaking about bhakta or prema, bhakta prema. How much love for God they are all time explaining. The 4 months chaturmasya, no talking. No prajalpa, only harikatha, harikirtan, harinam, hariseva, yajna, dan, vrata, all stop, only harikirtan, nothing more. Then I am very happy. That heart is God going and God resting. This is God center, God place. There 4 months promise. Bhakta Sri heart, nothing coming.
only God is present and serving continue. Very good relation within God then. This is understanding. No understanding, then how is Svayam Ekadasi? How Svayam Ekadasi? Only bogus, only joking drama. God saying, I am resting. I am where going? Naham basami vaikunthe. Yoginang hridayacha? No. Madhvatra jatra gayanti tatra tishthami narada. My bhaktas are singing. My bhaktas are speaking. There I am going and there I am resting. Forever. Never coming back. But 4 months for I am promised. I am promised. 4 months I am staying. So this is very lucky. Now the Svayam Ekadasi is where he is gone? Sleeping for, resting for. These things I am telling. But I am promised. They are coming and then I am speaking Hindi. So little Hindi speaking, after I am little speaking about where sleeping. आप लोग थोड़ा आगे आ जाओ, नहीं तो ना मेरे को थोड़ी इधर आ जाओ महाराज, इधर आगे आ जाओ, आगे आओ. अच्छा हुआ थोड़ा देर में आए, मैं थोड़ा अंग्रेजी में बोल दिया, नहीं तो इनके दिल तड़पता रहता. बच्चे को कहाँ छोड़े आए? अच्छा ठीक है ठीक है. बेटी नहीं आई? नज़दीक में इधर आ जा. तो अभी मैंने इस स्वयं एकादशी का जो महिमा है इसको मैं कुछ वर्णन किया थोड़ा सा. अभी मैं हिंदी में बोलता हूँ, फिर बाद में और बाकी इन लोगों को सुनाऊँगा. स्वयं भगवान श्रीहरि कहते हैं, देखो मैं 4 महीने के लिए विश्राम करने जाऊँगा, और ये 4 महीना मुझे कोई डिस्टर्ब नहीं करे. तो लक्ष्मी देवी ने सोचा प्रभु के लिए मैं व्यवस्था बनाती हूँ. खीर समुद्र में उन्होंने सुंदर से सैया पर प्रभु के लिए आसन बिछाया, समस्त फूलों की सेज बनाया, बहुत सुंदर करके सजाया, और जय विजय नंद सुनंद गोलूर विशकसेन बहुत सेवकों को चारों तरफ पहरा के लिए बोल दिया. कोई शब्द नहीं करे, कोई उनको डिस्टर्ब नहीं करे, वो विश्राम करेंगे. तो भगवान कहते हैं लक्ष्मी को, मैं तेरे खीर समुद्र में बैकुंठ में नहीं जाने वाला, क्योंकि यदि मैं वहाँ चला गया तो मैं विश्राम किया तो मैं खुश नहीं होऊंगा, प्रसन्न नहीं होऊंगा, क्योंकि तू मेरे को सुला तो देगी या पाद सम्मान करेगी, पंखा झालेगी, या मेरे प्रसन्नता नहीं है, मैं खुश नहीं रह सकता हूँ. जब तक कोई व्यक्ति प्रसन्न नहीं होता तो उनको नींद नहीं आती. नींद आने से भी उल्टा पुल्टा सपना देखता रहता है, कितना ख्वाब है, फिर उठता है तो ट्रैड परिश्रम क्लांत हो जाता है, सो करके उठ करके भी क्लांत हो जाता है, क्योंकि शांति नहीं मिली. सोया तो सब समय बेचैनी, कुछ सपना देख रहा है, कुछ देख रहा है, कुछ कितनी चिंता है. तो प्रभु कहते हैं मैं ऐसी जगह में नहीं जाना चाहता जबकि मैं सोने के बाद में मैं और थक जाऊं. सोना भी बड़ा कठिन काम है, सोने के बाद में यदि सुबह उठा एकदम फ्रेश एनर्जी है, ताकत है, मन प्रसन्न रहे, तब ना सो करके उठा और क्लांति हो गया, और चला भी नहीं जाए, बैठा भी नहीं जाए, उठा भी नहीं जाए, क्यों रात भर बहुत परिश्रम किया, कितना सपनों देखा,
कितना लड़ाई किया, कितना दंगा किया, कोई फरसत किया, कितने मीटिंग किया, क्या मिलाया, क्या किया क्या नहीं, रात भर। तो फिर सुबह तो उठेगा तो थकेगा ही थकेगा। तो विश्राम का ये तात्पर्य नहीं है शयन का, आँख बंद कर लिया, शरीर छोड़ दिया, किंतु मन हमारा और संग्राम में लग गए। तो फिर सोया कहाँ? तन सोया, मन तो नहीं सोया, आत्मा तो नहीं सोए। तो भगवान का तो तन मन शरीर अलग नहीं होता, उनका एक ही होता है। हमारे लिए अभी विपदा है, क्या? ये स्थूल शरीर है, जैसे बतलाया मूंगफली है, उसके ऊपर छिलका है, मोटा छिलका हटा दो तो एक मूंगफली का दाना निकलेगा, फिर उसके ऊपर लाल एक पर्त है, उसके अंदर दो दाना है जुड़े हुए हैं। तो कहते हैं ऐसे ही ये स्थूल शरीर मूंगफली के छिलके के समान, और अंदर में जो पतला लाल कवर है वो मन बुद्धि अहंकार चित्त का सूक्ष्म शरीर है। उसके अंदर जो दो दाना है, एक आत्मा एक परमात्मा, वो इस शरीर में ईश्वर सर्वभूतानाम ऋद्देश अर्जुन तिष्ठति, ब्रह्मयानी सर्वभूतानी जंत्रुणानी माया। भगवान स्वयं कहते हैं मैं सब जीव के हृदय में विराजमान हूँ, किंतु जीव और जीव को चाहता है, मुझे नहीं चाहता। मैं उसके साथ हूँ, मैं साक्षी नहीं हूँ, उनका परम मित्र हूँ, मेरे बिना उनका गुजारा नहीं है, किंतु वो मुझे नहीं चाहता, मेरे तब देखता भी नहीं है। जुड़े हुए हूँ, उसको रक्षा कर रहा हूँ, पालन करता हूँ, सब समय खुशी करना चाहता हूँ, वो मुझे नहीं चाह कर दूसरे को चाहता है, दूसरे की तरफ भागता है। तो भगवान कहते हैं ये जीव जब मुझसे अलग होकर दूर भागना चाहता है और कितने जीवों को जोड़ लेता है, तो ये सबसे बड़ा मेरा दुख है। हैं मामिवंश जीवलोक है जीवभूता सनातन, भगवान कहते हैं सारा जीव जितने प्राणी मात्र सब मेरे अंश है, विभिन्न अंश है, ये अलग नहीं है। अब ये मेरे को छोड़कर दुनिया भागता है और कितना दुख पाता है, मैं उसका मित्र है, मेरे से कम थोड़ा सा प्रीति तो रखे, प्रेम तो रखे, मेरे को तो देखे तो सही, मैं उसकी सब समय देखभाल करता हूँ, वो नहीं नहीं चाहने पर भी। एक गुरु माता पिता हैं जो हमारे हिताकांक्षी मंगलाकांक्षी आचार्य या मास्टर चाहते हैं बच्चे अच्छे पढ़े, भविष्य अच्छा बने, माता पिता चाहते हैं, गुरु चाहते हैं, किंतु वो नहीं जी बच्चे नहीं चाहते हैं, खेल खेलने में मस्त है, कोई भाग रहा है, कोई कुछ कर रहा है, वो जानता नहीं फ्यूचर। अब क्या हुआ, अब भगवान स्वयं कहते हैं जब तक ये महालक्ष्मी मैं जाऊंगा और सारे जीव तड़पेंगे, मैं सो सकता हूँ क्या, विश्राम होगा क्या, तो क्या लाभ होगा तेरे खटिया में जाकर के, मैं सो जाऊँ खाट में जाके, नींद तो आएगी नहीं, और नींद भी आएगी तो मन मेरा चंचल घूमता रहेगा, हमारे भक्तों के दुख देख करके भक्तों के लिए मैं तड़पता रहूँगा, और कहाँ कहाँ मैं जाऊँगा नींद नहीं आएगी। तो लक्ष्मी कहते मैं फिर क्या व्यवस्था बनाऊँ, बोले ये व्यवस्था तू नहीं बना सकती, तू तो जाएगी धन दौलत दे देगी, हैं घर मकान दे देगी, खेत खलिहान दे देगी और दुनिया दे देगी, और वो और व्यस्त हो जाएंगे और पागल हो जाएंगे, दिन भर उनकी जिम्मेदारी ऐसा हो जाएगा 2 घंटा भी रेस्ट लेने को नहीं है, सारा दिन काम कर रहे हैं। जैसे हमारे सरकार क्या करते हैं, सारा दिन काम करते हैं, सारा दुनिया कहते हैं ये तो 20-22 घंटे काम कर रहे, ऐसे तो करने वाला कोई आज तक सरकार नहीं हुआ। तो जितने संपत्ति लक्ष्मी के होंगे इतने व्यस्तता होंगे और जिम्मेदारियाँ हो जाएंगे, तो कैसे विश्राम करेंगे। तो लक्ष्मी जी कहते हैं फिर कौन कैसे विश्राम होगा, कहाँ जाएंगे विश्राम करने, बोले मैं एक जगह जाऊँगा, तेरे को नहीं बोलूँगा। तो क्यों, बोले तू तो चंचल है, आज किसी के पास कल किसी के पास, आज किसी को जाकर के दे दिया तेरे दौलत और ऐसे चलायमान तू चंचल है, कल किसी को और दे देगी, हैं वो कितना भी पूजा करे तू सुनती नहीं है, तो तेरे को नहीं बोलना है। बोला प्रभु आपके हृदय में मैं विराजमान हूँ, कहाँ ओंकार के रूप में स्वर्ण रेखा के रूप में सदा मैं विराजमान हूँ, तो आप जहाँ जाओगे मैं भी वहीं जाऊँगी। बोले देख मैं विश्राम करूँगा, उस समय
तुम किसी को हैं कुछ दोगे लोगे नहीं। अर्थात मैं जहाँ जा रहा हूँ, जैसे भगवान वृंदावन में आए, लक्ष्मी चाहती है कि मैं भी आ जाऊँ आपकी सेवा में, बोल बिल्कुल नहीं आएगी। तू देखिए धूल है मिट्टी है, मैं यहाँ खेल रहा हूँ लोटपोट खा रहा हूँ हैं, तो तेरे को सहन होगा नहीं। और मैं जूते का झूठन खाऊँगा तू खाने देगी नहीं, तू कहेगी नहीं मैं छापानों को बना के लाई हूँ, सोने के थाली में घंटे हिला रहा हूँ, आसन दे रहा हूँ, इतने मोटा गद्दा दे कर रहा हूँ, अब यहीं खाओ। क्यों खाओगे झूठन, दूसरे घर घर में क्यों जाओगे, ऐसे नहीं हो सकता। बोले मैं तेरे बस का नहीं हूँ और तेरे द्वारा मैं अब वशीभूत नहीं होने वाला हूँ, मैं भक्तों का झूठन खाऊँगा, घर घर में जाऊँगा और धूल में मिट्टी में लोटपोट खाऊँगा, खेलूँगा और कीचों को शरीर में मलूँगा, गोबर और गौमूत्र से मेरा दिन भर मस्ती करूँगा। तो लक्ष्मी कहते हैं ठीक है आप जो कुछ करो मैं नहीं बोलूँगा बोलूँगी। बोले नहीं हो सकता, तो बोले मेरे को आदेश दो मैं आ जाऊँ। बोले एक शर्त पर। बोले क्या शर्त, तेरा ब्राह्मणी स्वरूप छोड़, ग्वाला के घर में जन्म ले, गोपी घर में गोपी बन, और रोज दिन गायों के गोबरों का कंडा थाप, गायों का दूध निकाल और मिठाई बना और सबको खिला हैं, और झूठन खा। वो सब तो कर लूँगी कि झूठन नहीं खाऊँगी और क्या। फिर क्या बोले, कैसे मजाक कर रहे देखो। बोले देख तू तो ब्राह्मणी है ना, ग्वाले घर में जन्म लेगी और शादी करेगी ग्वालाओं से, मुझसे नहीं, मैं तो शादी करूँगा ही नहीं, मैं तो प्रतिज्ञा करके आया ब्रज में मैं विवाह करूँगा नहीं, मैं सभी मेरा है, मैं एक को लेके क्यों रहूँ, सभी मेरे हैं, मैं किसी का पर्सनल नहीं हूँ। तो ये नहीं होगा, मैं वैकुंठ छोड़ के नारायण को छोड़ करके आया और आप बोल रहे हैं गोपों से शादी करो ग्वालाओं से, ऐसे कैसे हो सकता है। तो इससे जाकर के बेलवन में तपस्या में बैठ गई। भगवान सब जगह जाते, बेलवन नहीं जाते हैं, बोलते वहाँ महालक्ष्मी बैठी हुई है, वहाँ जाएगा ना भूत सवार हो जाएगा, धन दौलत मिल जाएगा और तू भी भूल जाएगा मुझे, मैं भूल जाऊँगा तुझे। जहाँ दौलतराम होता है ना, पैसा एक ऐसा चीज़ है वहाँ सबके रिश्ता टूट फूट कर देता है। जिसके नहीं है कुछ निष्किंचन अकिंचन, उनके दुश्मन नहीं है, उनका कोई कोई दुश्मन नहीं, कोई खुले में घूमो मस्ती करो, कौन किसको कुछ बोलता है। जहाँ दौलत है तो क्या है, दरवाजे हैं, लॉक है, और क्या है, गेट कीपर है, संतोरी पहरा देने वाला है। हमारे पहले पहले प्रधानमंत्रियों को बॉडीगार्ड नहीं मार डाला, रक्षा कर लिया। भगवान कहते नहीं तू नहीं जाएगी, तेरे साथ मेरा रिश्ता नहीं हो सकता। हमारे संतों को भक्तों को यदि तूने ऐसे दौलत देना शुरू कर दी, अहंकार में आ गया, खुले समय नहीं, किसी को प्रणाम करेगा नहीं, किसी के पास जाएगा नहीं, मानव मान सहन करेगा नहीं है, उंगली दिखाया उंगली तोड़ डालेगा नहीं, कोर्ट कचहरी में जाएगा, जेल में भरेगा, उंगली क्यों दिखाया तू क्यों बोला। और भगवान हमारे ब्रज में कैसे आए, ब्रज की गाली सुना है कभी आप लोगों ने, ओ ब्रज की गाली सुनना है तो जाओ तो देखो ब्रज में कैसे गालियाँ देते हैं। भगवान उसमें रिझते हैं, जब रथ यात्रा होता है ना तो दैत्या लोग उनको रथ में लाते, पाउंडी होता है मंदिर से बाहर लाते हैं रथ तक, इतना गाली देते हैं, ओह बोलते तेरे बाप का ठिकाना नहीं है, कहाँ जन्म लिया, तेरे कौन बाप दादा है, खा खा करके ऐसे मोटा हो गया, तेरे को खींचा नहीं जाते, लिया नहीं जाते, गालियाँ बकता है जगन्नाथ, मस्त हंसते हैं और डुलते हैं और चलते हैं। तो भगवान कहते देख पूजा तो सब करते हैं किंतु गालियाँ तो मुझे कोई देता नहीं है। आप क्या कहते हैं, गोपी यदि मान करी करे भत्सन, वेद स्तुति होते हरे मोर मन, कहते वेद स्तुति करते हैं बड़े बड़े ब्रह्मा आदि भीष्म पितामह कुंती बड़े बड़े लोग, किंतु गोपियाँ जब मुझे गालियाँ देती है ना, वो वेद स्तुति से बढ़ करके है, मेरा दिल खुश हो जाता है, मैं नाचने लग जाता हूँ, आज तक मुझे अपना है कोई नहीं, सब पूजा करके दूर हटाते हैं, मुझे अपना है तो कोई, जैसे माता पिता बच्चों के शासन करता है, कुछ बोलता है गोदी में वही लेता है, प्यार वही करते हैं, शासन करा तारी साजे सुहाग करे जे, वही शासन कर सकता है जिसको सुहाग है, प्रेम है, वो बोल सकता है कुछ, उनका अधिकार है।
हैं शासन वही करेगा जिसमें अथा प्रेम है, नहीं तो क्यों बोलेगा। तो आज ब्रजवासियों के इतना प्रेम है मेरे प्रति, मैं उनके गाली सुनने के लिए हैं दरवाजे दरवाजे जाता हूँ, नहीं तो चोरी करने क्या है, सब तो मेरा है। वो सिक्के में टंग रहा है, क्या किया, एक सखा के कंधे पर चढ़ गया, दूसरे के ऊपर चढ़ गया, तीसरे के ऊपर चढ़ गया। आज भी जाएंगे ना महाराष्ट्र में, जो अब नंदोत्सव होता है ना, तो वहाँ ये जगह जगह होता है हंडा, दधी हंडा महोत्सव, वो क्रेन के ऊपर वो ऊपर मक्खन के हणिया लगा देते हैं और एक के ऊपर कंधे में चढ़ चढ़ करके वहाँ जा करके तोड़ते हैं, तो इन्हें हम दिया जाता है, हैं महाराष्ट्र पूरा सब जगह में। ब्रज में ऐसा नहीं होता है, कि उधर तो मैंने देखा है, मैं खुद उस समय में कैसे नंदोत्सव होता है मैं देखा। तो सखा कृष्ण तो ऐसे लीला करने आ, कभी तो बछड़े के ऊपर चढ़ गया और सिक्का में सिक्का पकड़ लिया और बछड़ा निकल गया और लटक रहे हैं और चीख रहे चिल्ला रहे हैं, मैया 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 कर रहे हैं, जिस समय कहीं तेरे को सहन नहीं है, मैं आ रही हूँ अभी दे दूँगी ना मक्खन, बछड़ा को ला कर खड़ा होकर के उसके ऊपर बस चढ़ गया और सिक्के में पकड़ लिया, तो सिक्के में लटक रहे हैं, बछड़ा तो चला गया, मैया गोदी में लेके उतारते हैं। क्यों ऐसे लीला करते हैं? प्रेम का रीति ये कोई नीति के अंदर नहीं है। ये प्रीति ऐसे मीठा है, ऐसे स्वादिष्ट है, उसका उसको कोई वैकुंठ में और कोई देवलोक में कहीं मिलता नहीं। ये ब्रज के राजा आज ग्वाले बन करके घर घर में जा करके और क्या खा रहे हैं, देखो गोपियाँ कांडा दे रही है, तो कृष्ण पहुंच गया, बोले लाला तो मैया दे दे कुछ दे दे खाने को दे, बोले देख अब कांडा बनाऊँ ना, बना लूँ तब घर जाऊँ तब दूँगी, बोले नहीं अभी दे, तो गोबर का लड्डू बनाया और यहाँ लगा दिया, तो बोले देख एक बार नाचेगा ना तो एक लड्डू दूँगा, गिनती कर, तो एक लगाया दो लगाया ऐसे हल्का बना दिया गोबर के लड्डू से। तो कृष्ण बोलते इतना तो नाचा मैं, तेरा मन दिल खुश नहीं हुआ पसीजा नहीं है, है अभी चलती हूँ, हैं तो तू गिन तो ले कितना हो गया, कितना लड्डू खाएगा बस। वो तो पहले ही लेके चली, छिपा के रख दिया, लड्डू निकाला, बोले देख तू तो खा के देख मीठा है कि नहीं, स्वादिष्ट है कि नहीं, तो मेरे को खिलाएगी तो मैं क्यों खाऊं, अपने हाथ से लेके बस लाड्डू सबको खिला दिया। लाला तू तो खा ले, तो तूने तो मुझे गोबर के लाड्डू दी, मैं यही खा लूं, क्योंकि ब्रह्मांड घाट में स्वयं मिट्टी खा रहे हैं, हैं यदि पूछते मैया मिट्टी क्यों खाया, बोले मैं नहीं मिट्टी खाया, सब लोग बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं, बोले नहीं मिट्टी क्या है, सभी तो मिट्टी है, ए दूध भी मिट्टी है, दही भी मिट्टी है, अनाज भी मिट्टी है, मिट्टी से सब पैदा हुआ है, तो मिट्टी का ही सभी तो मिट्टी है, अच्छा कहो बुरा कहो मिट्टी के अलावा कुछ तत्व तो नहीं सार नहीं है, साफ सुथरा किया हुआ रसगुल्ला साफ सुथरा मिट्टी है, अपेल है वो भी मिट्टी है, मिट्टी से सारे पैदा हुए हैं, सारी मिट्टी है, हैं तो मिट्टी खाने में सब कुछ खाना हो गया। तो माँ ने मुँह खोल लिया तो क्या देखा, शायद विश्व ब्रह्मांड, बोले इसको भूत पकड़ लिया, ये नहीं कह रही है, हैं बोले तंत्र मंत्र किसी तंत्र मंत्र कर दिया है, भूत पकड़ लिया, ब्राह्मण को बुलाया, गौमूत्र से स्नान कराया, गोबर से स्नान कराया, गाय के पूछ से झड़ाया, दान पुण्य करा, हैं बोलते इसके मुंह खोल के आप देखो तो क्या है, देखा कुछ नहीं है, है? तो भगवान लीलाधारी जहाँ प्रेम है प्रेमी वहाँ ही जाते हैं। तो अब जो सोने के लिए लक्ष्मी जी ने इतना पलंग लगाया बिस्तर लगाया, इधर देवलोक में भगवान शयन करेंगे, इंद्र के छोटा भाई उपेंद्र तो बोले अदिति और सब लोग मिलकर कश्यप आदि यहाँ ही इनके लिए शयनागार बनाओ, ऐसे भूर्भुवस तप मह सत्यलोक ब्रह्मलोक सब जगह में खबर हो गया हरि शयन में जाएंगे तो उनके लिए व्यवस्था बनाओ। इधर तल अतल बीतल तलातल पाताल रसातल मोहितल सब जगह में खबर हो गया भगवान विश्राम करेंगे। असुर लोग बड़े खुश हो गए, वाह अब तो मजा हो गया, भगवान सो जाएंगे अब देवता को आक्रमण करेंगे और कौन बचाएगा, सब लूट लेंगे और मार के भगा देंगे। बोली महाराज कहते हैं
मैं विराजमान हूँ। प्रहलाद महाराज कहते मैं विराजमान हूँ, प्रभु हमारे सुतलोक में आएंगे, विश्राम करेंगे। ओ भगवान को निमंत्रण दिया, आप आ जाओ। और असुर लोग कुछ नहीं करेंगे, दानव लोग, राक्षस, यक्ष, किन्नर, गंधर्व, ताल, बेताल, कोई नहीं कुछ बोलेगा। प्रहलाद महाराज बोले मैं जिम्मेदारी लूँगा। और बोली महाराज कहते मैं हूँ, भगवान विश्राम करेंगे, कोई उत्पात नहीं होगा। प्रभु कहते हैं नहीं, मैं कहीं नहीं जाने वाला। तो कहाँ जाएंगे विश्राम करने? ऐसे यदि श्रीमद् भागवत सुनेंगे ना, तो पहले स्कंध में वर्णन आता है, नारद ऋषि कहते हैं चातुर्मास्य के समय सब ऋषि, महर्षि, तपस्वी, ब्रह्मषि, राजर्षि सब लोग एकत्रित हुए और कीर्तन, हरिकथा, भागवत और यज्ञ चल रहा है। तो मेरे माँ दासी थी, गरीब दुखी विधवा, मैं उनके एकलौता लड़का, माँ मुझे लेकर के उस सत्र में आ गए जहाँ संतों का चातुर्मास्य के लिए सत्र बैठा, जंगल में। माँ क्या करती थी, झाड़ू दे देती थी, साफा करती, सूखी लकड़ी लाके बीन के दे देती। जो ऋषि लोग संध्या के समय एक टाइम भोजन करते, पत्तल व्यवस्था कर देती, और झूठन जो बचता वो माँ भी खाती, मुझे भी खिला देती। चार महीना मैं साधुओं के निकट रहा, मैं बहुत छोटा था, और सब मैं साधु का झूठन खाया, ऋषियों का, महर्षियों का, और मेरे माँ ने सेवा की। जाते समय रोने लग गया, ओहो आप लोग जा रहे हैं, मेरे को भी ले चलो, मेरा माँ छोड़ नहीं रही है, और मैं 5 साल का हूँ तो मेरा माँ छोड़ नहीं रही है। सर ऋषियों ने क्या किया, मंत्र दे दिया, बोले इसका जप करो। अब जब मैं जप करने बैठ जाऊँ, मेरे माँ मेरे को गोदी में लेकर के बैठ जाए, और जब उसे सुला दे, करने नहीं दे मंत्र जप, मैं सो कैसे करूँ जप। इतने में एक दिन मेरा माँ सुबह सुबह जा रही थी जंगल में फूल उठाने, क्योंकि बड़े घरों में फूल लेके दे देते, कुछ पैसा मिले, खाना मिले, तो जा रही थी, सांप ने डस लिया, वो मर गई। मैंने बोला ये भगवान ने बहुत अच्छा किया, मेरा कांटा छूट गया, और चला गया जंगलों में तपस्या करने। इतना कठोर तपस्या की भगवान ने दर्शन दे दी, बोले एक बार दर्शन दे दी अब नहीं दूंगा, अब तुम सारा जीवन मेरे गुणगान करोगे, कीर्तन करोगे, आखिरी में मैं तुमको ये शरीर छुड़ा करके नित्य शरीर देकर मैं अपने साथ रखूँगा। अब कहते ही चातुर्मास्य के समय संत लोग एकत्रित होकर के, वो लोग गमनागमन नहीं करते, गंगा, जमुना, गोदावरी, ताप्ती, कावेरी, सिंधु, नर्मदा, ऐसे पुण्यतया जो नदी है या त्रिवेणी संगम है, ब्रजधाम है, या काशी, कांची, पुरी, मायावती, दारा वती, सप्त मोक्षदायिका जो सप्तपुरियाँ हैं, वहाँ जाकर के विराजमान होते हैं। सारा दिन हरिकथा, कीर्तन, श्रवण, यज्ञ, दान, ये सब करते हैं। अंतिम समय में भविष्य एक टाइम कुछ ग्रहण करते हैं। तो ये साधु के हृदय, संत हृदय नवनीत समाना, साधु के हृदय में कोई ज्वाला नहीं है, कामना नहीं है, तमन्ना नहीं है, उपद्रव नहीं है। संत हृदय में मैं विश्राम करूँगा, वहाँ ही उनके हृदय में जाऊँगा। अभी हम लोगों ने बोला हैं कैसे, वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम, गोविंद कहे नम वैष्णव पुराण। एक समय दुर्वासा ऋषि भगवान से पूछा, प्रभु ये चक्र सुदर्शन को आपने भेज दिया, वो तो मेरे को मार डालेगा। बोले मैं नहीं कुछ कर सकता, तुमने अम्बरीश महाराज के पास अपराध किया, वहाँ जाओ लौट के, तभी क्षमा हो जाएगा, क्योंकि साधु मेरा हृदय, मैं हृदय साधुओं का हृदय हूँ, साधु मेरे बिना नहीं जानता, मैं भी उनके बिना नहीं जानता कुछ, तो जाओ, ये मेरे पास तुम्हारा गलती नहीं है, तुमने अम्बरीश महाराज के निकट गलती किया, उनको अभिशाप दिया, जाओ वहाँ जाओ। फिर आया, माफ़ी मांगा, सुदर्शन चला गया। तो भगवान कहते हैं जहाँ संत होगा मैं उनके हृदय में विराजमान करूँगा, क्यों संत कभी भी अपने हृदय में किसी के लिए स्थान नहीं बनाता, एक स्थान है परमात्मा के लिए। अब परमात्मा विराजमान है ही है, सारा दुनिया उनको कितना कष्ट देने की सोचा या क्या किया, वो बोलते मैं तो गिरिधर के बिना किसी को जानती नहीं हूँ।
गिरिधर मेरा है। तो ऐसे संत लोग भगवान के बिना नहीं जानते और भगवान भी संतों के बिना नहीं जानते, इसलिए विश्राम करने के लिए भगवान चार महीना जहाँ चातुर्मास्य होगा व्रत करेंगे, भगवान वहीं जाकर के उनके हृदय में सदा के लिए विश्राम करेंगे, हैं वहाँ से बाहर नहीं आना चाहते, क्योंकि उनके अंदर देखो तमन्ना एक ऐसी बुरी चीज़ है, कामना की कोई अंत नहीं, एक के बाद एक नई नई अपरंत कामनाएँ हैं, साधु की कामना ही है नहीं, तमन्ना है ही नहीं, प्रभु के सेवा के बिना कुछ जानते नहीं हैं, आज यदि जान लिया तो प्रभु से अलग हो जाएगा, दरार हो जाएगा। इसलिए प्रभु भी कहते हैं जो लोग मेरे लिए सब कुछ छोड़ दिया, निष्किंचन अकिंचन होकर के मेरे शरणागत हो गया, तो मैं उनके पास जाऊँ नहीं, वो प्रेम से मेरी सेवा करेगा। क्या सेवा? सो जाए खो जाए नहीं, वो सेवा है मैं भक्तों की गुणगान सुनना चाहता हूँ, हरि कीर्तन सुनना चाहता हूँ, मैं भगवान की भगवान भक्तों की महिमा सुनकर के कितना खुश होते हैं, ऐसे भागवत जब सुनेंगे ना पूरा 100 उपाख्यान है, सब भक्तों की कथा है, एक नहीं, वो चित्रकेतु महाराज वृत्तासुर हुए वो क्या कह रहे हैं, प्रहलाद महाराज की कथा है, ध्रुव की कथा है, एक से एक सब भक्तों की कथा है। तो भगवान देख भगवान व्यथा नहीं चाहते, कथा चाहते हैं, वो सुंदर कथाएँ सुनना चाहते हैं जहाँ पर हैं मिश्रण नहीं है, किसी के स्वार्थ पर नहीं है, किसी के कामना वासना के द्वारा खुद सड़े गले नहीं है, इससे निष्किंचन बोईताम अकिंचन गोचरम, भगवान स्वयं भक्तों के हृदय में विश्राम करते हैं कथा सुनने के लिए। जैसे प्रहलाद महाराज जब माँ के पेट में हिरण्यकशिपु गया तपस्या करने, 60,000 साल तपस्या किया, और कयाधु प्रहलाद की माँ कहती है, क्योंकि नारद जी को, नारद जी देख रहे हैं आकाश मार्ग में हिरण्यकशिपु तपस्या करने गए और इंद्र आया, आकर के अपने बड़े भाई की बहू है उसको पकड़ करके लेके जा रहा है। नारद जी बोले क्या धिक्कार है तुझे, ये तेरा बड़े भाई है, हैं हिरण्यकशिपु हिरण्याक्ष का दोनों ही तेरा भाई है, दूसरे मौसी का बेटा है, एक बाप है माँ दो है, तो भाई तो हुआ और उसकी बहू पेट में संतान है गर्भस्थ है और उसको ले जा रहा है पकड़ कर, तेरी शर्म नहीं आती है, क्यों ले जा रहा है? बोले इसके पेट में बच्चा है, बच्चे जन्म लेते मार डालूँगा। बोले धिक्कार है तुझे, छोड़ दे, इसके पेट में जो बच्चा है महाभागवत है। अब इंद्र ने तो नारद जी की बात टाल नहीं सकते, नारद जी तो सर्वनाश कर देंगे, छोड़ दिया। अब कयाधु कहाँ जाए? बोले गुरु जी आपने मेरा जीवन रक्षा की, मेरा संतान की रक्षा की, अब मुझे छोड़ मत देना। तो नारद जी बोले चल मेरा आश्रम में, आश्रम में रख दिया। बोले मेरे को एक वरदान दो। बोले क्या? बोले मेरा पति जब तक लौट के नहीं आए तब तब मेरे गर्भ में संतान रहे, वो जन्म न ले, जो जन्म ले लिया तो दूसरा आक्रमण करेगा, मुझे मेरे संतान के ऊपर आक्रमण करेगा, मैं नहीं रक्षा कर सकती, मेरे पास कुछ सामर्थ्य नहीं। नारद जी बोले ठीक है, 60,000 साल हिरण्यकशिपु तपस्या किए और 60,000 साल कयाधु नारद जी के आश्रम में क्या हो रहा है, रोज़ कथा सुन रही है, कीर्तन सुन रही है और हरि भगवान की सेवा कर रही है, आश्रम में बहुत है वो भी रह रही है, और 60,000 साल नारद जी की कथा प्रहलाद महाराज ने पेट में रह करके कथा सुना। देखो आज प्रहलाद कैसे बने, प्रहलाद आह्लाद दायिनी, सबको आनंद प्रदान करने वाला, खुश प्रदान, उनका नाम स्मरण करने से भी आप खुश हो जाएंगे। हिरण्यकशिपु आया तब जन्म हुआ, तब तो नारद जी से पूछा गुरुजी नाम क्या रखूं? बोले कि इनका नाम प्रहलाद रखो, प्रकृष्ट रूप में आह्लाद, आह्लाद का तात्पर्य आनंद, ये आनंददायी ने सबको खुश करेगा, मेरे को अरे आपका बेटा है आपको खुश नहीं करेगा, हैं सबको खुश करने वाला और सदा प्रसन्न रहने वाला। तो ऐसे ही जब तक कि भगवत कथा को इसने सुना नहीं, हृदय में धारण करा नहीं, तो भगवान का स्थान कहाँ से होगा,
ये कथा ही अमृत है, अंदर में जाएगा ना कानों के माध्यम से, जाकर के हृदय को साफ सुथरा बना करके भगवान के लिए आसन बिछाएगा, कथा करेगा काम। आप और हम नहीं कर सकते, हम अपने हृदय को मार्जन नहीं कर सकते, किंतु ये कथा रस अंदर जाकर के आसन बनाया। भगवान कहते मैं वहीं विश्राम करूँगा और 4 महीने वहीं रहूँगा, भक्तों के पास कहीं नहीं जाऊँगा, कर्मियों के पास बाद में आऊँगा, 8 महीना उनका, 4 महीना भक्तों का। तो भक्तों का कम हो गया फिर, भाई आधा आधा करो, 6 महीना 6 महीना करो। बोले नहीं, 8 महीना कर्मियों का तो 6 महीना 4 महीना भक्तों का। उन कर्मियों के लिए मैं बाहर रहूँगा, भक्तों के लिए दिल में रहूँगा। हैं, अब ब्रज के लोग खुश हो गए, प्रभु आ रहे हैं, बस अब आएगा गुरु पूर्णिमा, व्यास जी का जन्मदिन। व्यास जी मथुरा में कृष्ण घाट में यमुना के बीच में जन्म लिया। हैं, व्यास जी को आदेश दे दिया पराशर ऋषि ने, जाओ वेद वेदांत शास्त्र सब प्रणयन करो, गीता भागवत समस्त तैयार करो, भगवान आने वाले हैं और उनके लिए व्यवस्था बनाओ। भगवान आए स्वयं परात्पर परब्रह्म भगवान कृष्ण, वो बोले मेरे को दौलत नहीं चाहिए, दिल चाहिए, और आश्रम मंदिर नहीं चाहिए, आसन नहीं चाहिए, घंटा घड़ियाल नहीं चाहिए, पूजा पार्फनाली नहीं चाहिए, क्या चाहिए? आपका प्यार चाहिए। हैं, इससे ब्रज की देवियाँ क्या करती थी, आ रही है सुबह तो मक्खन ले आए, कोई लड्डू ले आए, कोई अनार ले आए, कोई फल ले आया। एक दिन एक मालिन मतलब भिलनी, वो मथुरा बाजार से जो सड़े गले फल मंडी वाले फेंक देते, उसको काट कूट कर धोधा करके और ले जाते ब्रज के, हाँ, गांव गांव में, क्योंकि बच्चे ले लेते फल, काटे हुए फल है, अच्छे हैं, सड़ा हुआ काट दिया तो गेहूं दे देते, कुछ जौ दे देते, कोई आलू दे देते, कुछ फल दे देते, और ये देके और पुराना कपड़ा दे देते, तो ये लेके सब गांव गांव में बांटती। गांव वाले ने कहा, देख तू अब ऐसे काटे छाटे फल मत लाइयो, बढ़िया फल ला, तेरे को हम अच्छा इनाम देंगे। अब वो मंडी जाकर के आड़तियों से कहती है, भैया मेरे को 1 नंबर सबसे बढ़िया फल दो। क्या करेगी, मैं पैसा दूंगी सबसे बढ़िया पैसा। तो फल लेकर के अब ब्रज के गांव गांव में जा रही है। कौन से गांव, देवकी नगरिया, गोपी की नगरिया, हाँ, घोषणा, कल्याणपुर, हैं, और कौन से गांव जा रही है, ओ गोकुल, महावन और रावल, लोहबन, सब गांव जा रही है। अब जब जा रही है, गांव वाले देखते ही फल ले आई, कौन सा, चीकू ले आई, अनार ले आई, और अंगूर ले आई, और अच्छे अच्छे फल ले आई, केला संतरा, और देख करके फल लेते हैं और लेकर के उनको अच्छे कपड़े, यहाँ तक कि सोने का जंजीर, हाँ, और हीरा मोती से ढक दिया, क्योंकि ये मथुरा आ नहीं सकते, कंस का राज्य है, हैं, और ये मथुरा से लेके जाती है। आवती सेठानी हो गई, एक दिन पूछी, आप लोग इतना फल मुझसे लेती हो, करती क्या हो, करते क्या हो आप लोग? बोले हमारा ना महावन में नंद महाराज के छोटा सा लाला जन्म लिया, तो नंद के लाला जय गोपाला, और हम ले जाते फल, अनार का एक दाना निकालते हैं, उसको देते हैं, वो खाता है, नाचता है, हम देख करके, हैं, हम खुद बाबरे हो जाते हैं, बाबरी हो जाती हूँ, कैसा सुंदर है, कैसा खुश है, और कैसा मस्त है, हैं, और ऐसे गाता है नाचता है, हम तो बाबरे हो जाते हैं, और इससे हम फल ले जाते, तू ले आना बढ़िया बढ़िया फल। बोलते अब इनके मन में क्या तमन्ना हुई, मैं भी एक दिन दर्शन करने जाऊँ, एक दिन मैं भी जाऊँ, किंतु मैं मालिन हूँ, कुहरीन हूँ, बिलनी हूँ, मेरे को तो कोई अंदर नहीं जाने देगा। अब उनसे पूछे उनका नाम क्या है, तो उनका नाम गोविंद है, उनका नाम गोपाल है, उनका नाम कलुआ है, उनका नाम कितने हज़ारों लाखों नाम, जिसका जो मर्जी है वही बुलाते हैं। बोले मैं एक दिन जाऊँ, मन ही मन सोच रहे किंतु जा नहीं सोच पाते। अब एक दिन क्या किया, एक टोकरी फल लेके कपड़े से ढक के रात के 12 बजे चल दी, यमुना पार करके जंगल मंगल होकर के महावन चली, जा करके गेट के बाहर बैठ गई। क्या कहती है, फल लो,
कन्हैया फल्लो, माधव फल्लो, गोविंद फल्लो, कृष्णा फल्लो, और घर में तो सो रहा है और ये तो चिल्ला रही है बाहर गेट में, और एक ने साथ साथ देवड़ी 84 खंबा कैसे पार करके जाएंगे, बंद सब है। और गला मोटे मोटे पहले तो होते थे ना, आजकल तो तलाचा भी लगता है, इतना छोटा सा डंडा ला, पहले कितने मोटे मोटे लकड़ी और किलन हैं, खिलन बोलते हैं उसको, एक गेट में कितना सारा किल। तो कन्हैया तो तड़प रहे हैं, मैया गोदी में लेकर सो रही है, छोड़ नहीं रहे हैं। तो देखा मैया सो गई, 3 बज गया, वो लाला को तो जाना ही जाना है। तो देखो इतने छोटा सा लाला दरवाजे सबरे खोल ली, किंतु सोचे ये तो फल देने वाली आ गई, फल तो देगी, मैं उसको क्या दूँ। आंगन में देखा गल्ले बिछे रहे बहुत सारा गल्ला, तो हाथ में दोनों हाथ में उठा लिया, क्यों कुछ दो तो कुछ लो तो कुछ देना भी तो पड़ेगा। गल्ला उठा ली, ले जा रहे हैं, उंगली सारे झड़ गए, छोटी सी हथली है, और लेके पहुँचा वो तो भूल गई फल लो, गोविंद लो, कृष्ण लो, कन्हैया लो, हैं राम लो, वो तो बाबरी हो गई। और जब देखा नंगा धड़ंगा आ रहा है और हथेली में कुछ है, पास में आ गया, मैया दे दे फल दे। तो मेरे को आपने तुमने मैया बोला ना, और मैं तेरा माँ हूँ ना, कह तो दिया तो मेरे गोदी में बैठेगा क्यों नहीं, बस देख रहा है कोई देखने लगे, हैं लालची कहेगा क्या बोलेगा कोई पता नहीं, गोदी में बैठ लिया, और तो बैठ लिया नब दे दे। इतने जसना मदा उठ करके दिख रही कहाँ चला गया, घूमती घूमती पागल हो गई। देखा इतने चारों देवर चारों तरफ से लोग आ रहे हैं, माताएं आ रहे हैं, कृष्णा दोनों हथेली में फल ले ली, अब ऐसे ले ली, कितना लेंगे, जितना आया ले लिया और मैया को जाकर के दे दिया। मैया कहती है कहाँ से लाया इतना सुबह सुबह, हैं और बोले कृष्ण बोलते हैं सबको दे दो बांट दो, हैं मैं ले आया, अब जितना बांटे ओके कम होने वाला ख़त्म होने वाला। अब तो सब लोग हैरान हो गए, लाला कहाँ से कैसा फल ले आया, ये कैसा अमृत फल है, हैं ये तो बांटे तो ख़त्म नहीं हो, खाए तो हैं समाप्त तो नहीं हुए, और इतना स्वादिष्ट। और तो बाबरी बैठी है गेट में, वो जो रूप देखा अनोखा, वो तो शाम हो गई वहाँ ही बैठी है, भूल गई सब, सारा लोग चले गए। शाम को टोकरी उठाई लेकर के चल दिया जमुना किनारे तक, आई पार करके मथुरा आएंगे, किंतु देखा टोकरी बड़े भारी हो गए। टोकरी खोला देखा हीरा जवाहरात मणि माणिक्य से भरे हुए हैं, टोकरी को फेंक दिया जमुना में और उल्टा चली गई नंद भवन में। कोई बात नहीं अंदर जगह नहीं देंगे, बाहर पड़ी रहूँगी, झाड़ू लगाऊंगी, बुआरी करूँगी, लाला की दर्शन तो कभी ना कभी तो हो ही जाएगा, लाला ने तो कह दिया मैया, अब तो मेरे लिए है जगह हो ही गया। तो लाला क्या करते हैं, बोले पुतना के लिए आई मारने के लिए जहर देके तो उनको तो माँ बना के रख ली, और तेरे को नहीं रखूँ, हैं तेरे को तो सबसे पहले अधिकार है। इससे भगवान कहते हैं उन भक्तों के दिल को मैं कैसे छोड़ूँ, विश्राम करना है तो मैं उनके दिल में जाऊँ, उनके पास रहूँ, उनके प्यार के मैं भूखा हूँ, मेरे को कुछ चाहिए नहीं, बस बिना प्रेम से नहीं मिले नंदलाला, ये प्रेम का भूख है। इसलिए भगवान 4 महीना के लिए ब्रज में आते हैं। तब क्या होता पता है, अभी गुरु पूर्णिमा जाएगा फिर झूला पड़ेगा, हिंडोला पड़ेगा, हरियाली ती जाएगा, हैं कैसा झूला, भगवान कहते देखो मेरे को और कहीं जाऊंगा तो द्वारका में झूला में झूलाएगा कोई, और कहीं जगह में, और हमारे बिहारी जी क्या करेंगे पता है, सोने के हिंडोला में बाहर आएंगे सबके साथ झूलेंगे, सारे ठाकुर जी यहाँ क्या होगा, क्या हरियाली तीज मनाई जाएगी, क्या सुंदर सारा ब्रज में के भक्तों की लीला। इसके बाद क्या होगा, दाऊ भैया के जन्मदिन है, बलदेव पूर्णिमा, रक्षाबंधन, उस दिन बस राखी बांध दिया उसका रक्षा हो गया, उसका बाल बका कोई नहीं कर सकता, और इसका कथा भी आगे सुनेंगे। फिर क्या आएगा, जन्माष्टमी, भगवान का जन्म तिथि मनाएंगे, हैं इसके बाद आएगा राधाष्टमी, फिर आएगा दीपावली, इसके बीच में कितना त्यौहार और जाएगा, 4 महीना ऐसे चतुर्मास्य हैं, आखिरी में देवउठान होगा, फिर पूर्णिमा आएगा। तो 4 महीना भक्त लोग जहाँ मेरा कथा कीर्तन करेंगे, कहते वैकुंठ नजत्र ना
पहले मैं बोला अभी थोड़ी देर पहले कि ना हम तिष्ठा में वैकुंठ है, मैं वैकुंठ में नहीं रहता। तो कहाँ रहते हो? जोगिनाम हृदय चा? नहीं, जोगियों के हृदय में भी मैं नहीं जाता। हाँ, जोगी भोगी के पास मैं नहीं जाता। तो कहाँ रहते हो? मद्भक्त जत्र गायंती तत्र तिष्ठा में नारद। मेरे भक्त जहाँ मेरा गुणगान करते हैं, भक्तों के गुणगान करते हैं, जहाँ उनका प्रेम है, मैं वहीं जाता हूँ। ऐसे महालक्ष्मी बोला, अब तू चुपचाप रहे, मैं जा रहा हूँ, चार महीना सोऊंगा, वहाँ ही मेरा विश्राम है, शांति है। नहीं तो अभक्त के पास शांति नहीं है। क्यों? दे दो, दे दो, जितना दे दे, अभी चाहिए और, चाहिए और, विपत्ति है, ये उनका पूरा कभी नहीं होने वाला। दुर्योधन की पूरा पूर्ति कभी नहीं हुई है, आज युधिष्ठिर की घाटा कभी नहीं पड़ा है। तो इससे भक्त जहाँ है संतोष है, यही सबसे बड़ा धन है। संतोष से बड़ा धन नहीं है। भगवान यही चाहते हैं, संतुष्ट तो रहो, खुश तो रहो है। इसलिए ये शयन एकादशी भगवान कहते हैं, मैं भक्तों के पास जा करके आराम से रहूँगा, कथा सुनूँगा, कीर्तन सुनूँगा और उनका झूठन खाऊँगा। देखो भगवान कैसे हैं, यज्ञ चल रहा है, राजस्व यज्ञ, तो भगवान युधिष्ठिर महाराज जी को युधिष्ठिर निमंत्रण देने आए, प्रभु आना है यज्ञ में। बोले एक शर्त है, जाऊँगा। बोले क्या? सभी आपका है? बोले नहीं, सब नहीं, एक चीज़ चाहिए। तो क्या? बोले जितना राजा महाराजा साधु संत ब्राह्मण देवता आएगा, सबके चरण मैं धोऊंगा। ये काम कोई नहीं करेगा, मैं करूँगा। देवगे सेवा? युधिष्ठिर महाराज बोले, प्रभु आप जो चाहते सोई, आपको तो हम कुछ कह तो सकते नहीं, आप करेंगे जो आपकी इच्छा है। क्या किया देखो, चाहे युधिष्ठिर आए, दुर्योधन आए, चाहे धृतराष्ट्र आए, कोई भी आया, सबको चरण धोया ना। शिशुपाल आया, उसका भी चरण धोया। भगवान के पास कोई बैर नहीं है, सभी उनके हैं, सभी उनके प्रिय है, किंतु हम उनको प्रिय नहीं समझते, और यही कमी है, इसलिए हमारा दुख है। हैं, बाप को माने तो बेटा कहते हैं, अब बाप को नहीं माने तो पितृद्रोही, गुरु नहीं माने गुरुद्रोही, भगवान को नहीं माने तो भगवत द्रोही, तो उसके जातना तो जम महाराज के पास है ही है। इससे ऐसा काम नहीं करना है जो हम भगवान के प्रति प्रेम का टूटा पड़ जाए, कमी पड़ जाए। हमारा प्रेमी वही है, हम उनके हैं, सब उनके हैं। ईशा वैश्यम इदम सर्वम जत्किंचित जगत्तांग जगत तेना तक्तेना भुंजिता माँ कश्य गृद सिद्धनम। जगत प्रभु का है, सृष्टि उनका है, और हम भी उनके हैं, वो हमारे हैं। हम यदि कह दे मैं आपका हूँ, बहुत कमी रहेगा। प्रभु आप मेरे हैं, वहाँ कुछ कमी नहीं है, क्यों मैं सेवा करूँगा ना। और यदि हम उनके हैं, वो हमारी सेवा करेगा। इसमें बहुत कुछ है, तो वो कर ही रहे हैं सब कुछ, हम तो कर नहीं रहे ना। जब वो हमारे हैं तो हम उनकी सेवा पूरा करेंगे, खाएंगे तो खिलाएंगे, पहनेंगे तो पहनाएंगे, चलेंगे तो चलाएंगे, हैं नाचेंगे तो उनके साथ, सब काम उनके साथ होगा। और यदि हम उनके हैं तो जैसे कहते हैं और संप्रदाय के लोग, हैं भगवान हमारा है, नहीं वो भगवान हमारा है जो मेरे रोटी कपड़ा दे सकते हैं, रोटी कपड़ा दे मकान, वो है साक्षात भगवान ना। जे जो नहीं दे सकते भगवान नहीं है, लेकिन हाँ भगवान के लिए हम क्या दे रहे हैं? वो तो रोटी कपड़ा मकान दे रहे हैं, हम क्या दे रहे हैं? जो देना सीखा तो उनके लिए क्या बाकी है, सब कुछ उनके लिए है, कुछ कमी नहीं है। ऐसे साधु संत लोग सब कुछ नौछार कर दी, जब सब नौछार कर दी, अब प्रभु अपना हो गया, अब क्या कमी है, अब क्या की कमी है, हैं प्रभु के सेवा के लिए प्रभु अपने व्यवस्था कर रहे हैं। भगवान खुद कहते हैं कि तेसाम नित्या भी युक्ता जोक्षम वहन बहन, जोक्षम मैं वहन करता हूँ, मालिक तुम बनते हो, किंतु मालिकाना मेरा ही है, तुम कुछ कर नहीं सकता। इससे भगवान आज कहा, मैं जाऊँगा भक्तों के हृदय में विश्राम करने के लिए, मेरे को चार महीने की शांति दो, कुछ मत करना, तंग मत करना, और तंग करने में सुनूंगा भी नहीं, भक्तों के दिल में कोई प्रवेश कर नहीं सकता, मुझे वहाँ तंग नहीं कर सकता, और कहीं जाऊँगा तो वहाँ तंग करने वाला आ जाएगा। लेकिन यहाँ साधु लोग बड़ा कड़ा है, वो नहीं किसी को आने देंगे, घुसने नहीं देंगे। बोले ये जगह हमारा परमात्मा के प्रेमी के लिए है। तो आज ये शयन एकादशी की कथा मैंने थोड़ा बहुत आकाश शाखा चंद्र ने केवल हिंट्स दिया, थोड़ा
अथा अनंत हरि कथा। कैसे भक्त सेवा करते हैं, यदि ये वर्णन शुरू कर दो शायद जीवन में भी नहीं पूरा कर सकते। कैसे प्रेम है, इससे प्रेमी जहाँ हैं भगवान वहीं पहुँचे। आज देखो कहाँ दक्षिण भारत में जाएंगे ना, विट्ठलनाथ जी पंडरपुर, वो लोग विट्ठल विट्ठल गाते हैं सारा दिन, विट्ठल विट्ठल। कौन है विट्ठल? हैं हमारे कन्हैया है, लाला है, उनके चरणों की धूली लेते रहते, चरणों गड्ढे हुए। जहाँ जाएंगे प्रभु को, जहाँ प्रेम है वहाँ ही प्रभु चल जाते हैं। ये नहीं कहते कि ये ही मेरा घर है, ये ब्रज ही मेरे हैं, जो जहाँ बुलाते हैं उधर ही पहुँच जाते हैं। ये नहीं देखते ये पढ़े लिखे हैं, कौन से जात पात के हैं, क्या है, नहीं, बस दिल होना चाहिए उनके लिए, यही दौलत है। हमारे गुरुजी जाते देश विदेश में, दुनिया में लोग बोलते थे ले लो, बोले मैं गरीब भारत से नहीं आया, मैं समृद्ध भारत से आया, कुछ देना है तो हैं हम देने आए, लेने नहीं आए, तुम्हारे ये सब ये चमड़ी और दमड़ी लेने नहीं आया, जो दे सको तो अपने दिल को दे दो, मैं उसको सजाऊंगा, प्रभु का स्थान बनाऊंगा, शांति से रहोगे, कभी दुखी नहीं होगे। इसलिए सारा विश्व हिल गया है, कुछ लिया नहीं, कहीं कथा हो रहा है इतने इतने प्रणाम वहाँ छोड़ दिया, छुआ भी नहीं, क्योंकि क्या हुआ, कितनी दिल वाले भगवान के लिए दे दिया अपना दिल, गुरु ने सजा दिया। अब आज हजारों लाखों हाँ करोड़ों भक्त लोग बन गए। आज देखो उन लोगों से हमारे इंडिया के लोग अब दीक्षा ले रहे हैं, कितना आश्रम मंदिर वो लोग बना लिए, उनकी कथा दुनिया सुनते हैं। क्यों? गुरुवर्ग ने स्थान बना दिया ना, वो स्थान अनमोल हो गया। अब तो बनाने वाला भी तो चाहिए कोई, और देने वाला भी कोई चाहिए। जो दाता दे नहीं सकता तो उसको बनाएगा कैसे, हैं? हम देंगे नहीं तो हमको कैसे बनाएगा, और जो दे दिया उनको बना के रख दिया। इसलिए जहाँ प्रेमी हैं भगवान वहीं विश्राम करते हैं। तो आज यहीं तक रखते हैं क्योंकि टाइम हो गया, फिर आगे सुनेंगे। टुमारो आई एम एक्सप्लेनिंग डिटेल मोर, हैं, आफ्टर नेक्स्ट डे गुरु पूर्णिमा, देन एवरीबॉडी विल बी रेडी, हैं, गुरु पूजा फॉर। गुरु पूजा मीनिंग्स नॉट इज ओनली वन गुरु, वैष्णवानाम यथाशंभु, लाइक गॉड रेस्पेक्टिंग एवरीबॉडी, भक्त रेस्पेक्ट इज गुरुज रेस्पेक्ट, गुरुज रेस्पेक्ट गॉड रेस्पेक्ट, देयरफॉर ऑल भक्त पूजा। महाप्रभु आर डूइंग, एवरीबॉडी इज गिविंग तिलक चंदन माला, रेस्पेक्टिंग कृष्ण हिमसेल्फ, रेस्पेक्टिंग, व्हाई नॉट ऑल आर रेस्पेक्टिंग इच अदर, ऑफरिंग प्रणाम, गिविंग चंदन माला एंड बेगिंग praying, then is good. Otherwise, only one guru, but not other, other is guru, kangaroo, kangaroo, no. Vaishnavas respect, guru's respect. Guru's respect, God respect. Then, tomorrow, only Guru Purnima and Swayana Kadrasi is conclusion, then tomorrow explaining. Now it's starting Kirtan. Shuddha Bhagavata.